हेलो गाइस, वेलकम टू द चैनल। आज हम बात करेंगे आपके जेकेएसएसबी जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जो फॉर द फर्स्ट टाइम इस टेस्ट में अपेयर करेंगे। तो काफ़ी क्वेश्चंस थे आप लोगों के, उन सारे क्वेश्चंस के मैं आंसर आपको बताऊंगा। एक लाइव डेमो टेस्ट भी करेंगे हम कि आपका किस हिसाब से आपका एग्ज़ाम में टेस्ट होगा। कुछ क्वेश्चंस थे कुछ क्वेश्चंस स्टूडेंट्स कैसे भी थे कि क्या सर हम कीबोर्ड घर से साथ लेके जा सकते हैं? नहीं, बिल्कुल आप ऐसा नहीं कर सकते। आपको जेकेएसएसबी जहाँ भी आपका सेंटर बना होगा वहाँ पे आपको कीबोर्ड प्रोवाइड किया जाएगा एंड अच्छी क्वालिटी का कीबोर्ड होगा। डोंट नीड टू वरी। ओके, अब काफ़ी स्टूडेंट्स फर्स्ट टाइम अपेयर कर रहे हैं, वो पूछ रहे थे कि सर कौन सा टाइपिंग सॉफ्टवेयर कैसे यूज़ होगा, कितने मिनट का होगा। देखो 10 मिनट का आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। सेम सॉफ्टवेयर टाइपिंग मास्टर, जो टाइपिंग मास्टर 10 मैंने आपके सामने ओपन किया। एंड अबाउट द पैराग्राफ, क्या हाई लेवल पैराग्राफ होता है या इजी होता है वो मैं आपको बताता हूँ। जनरली मैं आपको एग्जैक्ट पैराग्राफ हमें नहीं पता होता कौन सा आएगा, बट मैं आपको एक आइडिया बता सकता हूँ कि आप सामने पैराग्राफ देख सकते हो आपकी स्क्रीन पे। तो ऑन एन एवरेज नॉर्मल पैराग्राफ रहता है। अब कुछ स्टूडेंट्स का रहता है कि आपको, कुछ स्टूडेंट्स कैसे कि सर हमें नंबर से डर लगता है, सिंबल से डर लगता है, एप्स्ट्रॉफीज आ गए, कॉमाज आ गए, हाइफन आ गए, तो क्या हम उन्हें स्किप कर सकते हो? बिल्कुल आप उन्हें स्किप कर सकते हो। इतना कहूँगा कि अगर आपको इन चीज़ों से डर भी लगता है, अगर आप नॉर्मल वर्ड में प्रॉपर है, आपकी स्पीड बेटर है, आप उन्हें स्किप भी करेंगे तब भी आप जो भी क्राइटेरिया 90% एक्यूरेसी प्लस 35 नेट स्पीड आपको चाहिए होगी। 90% एक्यूरेसी रहती है, 35 नेट स्पीड। ग्रॉस स्पीड की बात नहीं कर रहा, नेट स्पीड की बात कर रहा हूँ, वो आपको मिल जाएगी अगर आप उन्हें स्किप भी करेंगे। नाउ आज मैं एक छोटा सा डेमो टेस्ट आपको बताऊंगा, क्योंकि स्टूडेंट्स का ये भी सवाल रहता है कि सर क्या जो मिस्टेक्स को हम करेक्ट कर सकते हैं। देखो मैं अगेन यहाँ मैं आपको एक सजेशन ही दूंगा। ओके, देखो ये मैं आप 2 मिनट का आपके सामने करूंगा, इसमें मैं मिस्टेक्स का आपको बताऊंगा। अभी जनरली मैं बता दूं आपको, आप टाइप करते समय अगर आप एक वर्ड से दूसरे वर्ड तक चले जाते हैं, स्पेस प्रेस करके आगे चले जाते हैं, तो फिर आप बैक नहीं आ सकते। मैं आपको एक करके बताता हूँ कैसे मैं किस बात की कर रहा हूँ। जैसे मैंने एसोप लिख दिया, ठीक है, यहाँ मैंने एसोप गलत लिख दिया एंड मैंने स्पेस दे दिया, तो अब मैं चाहूँ भी तो वापस नहीं जा सकता। सेम आपके एग्जाम में भी रहेगा, बट अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, लेट्स सपोज मैंने यहाँ वॉज लिखा, ठीक है, यहाँ मैंने करेक्ट इनकरेक्ट लिख दिया आपके सामने, कुछ भी आप वर्ड टाइप करें, बट मैंने स्पेस नहीं दिया, तो ये मैं इसी वर्ड पे हूँ एंड अगेन स्टिल आई हैव द चांस कि मैं इसे बैक करके इसे ठीक कर सकता हूँ। तो आई होप आप समझ गए। देखो मैंने स्पेस दे दिया एंड इसके बाद मैं वापस नहीं जा सकता। स्पेस देने के बाद आप वापस वर्ड पे नहीं जा सकते। अब मैं 1 की बात करूँ ऑफ द, तो इस तरीके से आप वापस नहीं जा सकते। अब मैं एक टाइपिंग टेस्ट पूरा आपको करके बताता हूँ, 2 मिनट का ही करेंगे, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि नेट स्पीड एंड क्रॉस स्पीड कैसे कैलकुलेट की जाती है। तो सिंपल सा पैराग्राफ करेंगे। डोंट जज माई स्पीड, मेरा स्पीड ज़्यादा नहीं है, बट मैं आपको एक आइडिया ज़रूर दे सकता हूँ। ओके, तो मैं शुरुआत करता हूँ। 2 मिनट का एसओप, ये काफ़ी कॉमन सा है, तो आप भी टेस्ट यही कर रहे होंगे। बाकी आप हार्ड पैराग्राफ ज़रूर करें, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैं अब स्टार्ट करता हूँ 2 मिनट का, फिर देखते हैं इसमें। देखो अब मैंने ये मिस्टेक कर दी, अब मैं इस पर वापस नहीं जा सकता। अब देखो इस पर मैं वापस नहीं जा सकता। एक चीज़ और मैं कहूँगा, अगर अब आपका 10 मिनट का रहेगा तो आप घबराइएगा मत अगर आप स्टार्टिंग में मिस्टेक्स कर भी देते हो, क्योंकि 10 मिनट का काफ़ी बड़ा पैराग्राफ होता है, तो आप उसमें ओवरकम कर सकते हो अगर आप बाद में आगे बेटर भी करोगे। क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे कहते हैं कि सर पहले ही हम गलत हो गया, तो फिर आप वो बाद में नर्वस हो जाते हैं एंड बाद में मिस्टेक्स करते रहते हैं। बट इतना कहूँगा, स्टार्टिंग में मिस्टेक्स आपको होंगी, बट अगर आप बाद में भी उसे बेटर करेंगे तब भी आप आराम से अपना जो भी उनका एलिजिबिलिटी है पास करने के लिए, वो आप आराम से कर सकते हो। ओके, बस ध्यान रखना है कि ज़्यादा तेज़, मतलब आपका जितना, अगर आप, मैं आपको चलो लास्ट में बताता हूँ, अदरवाइज मैं भी फेल हो जाऊँगा इस स्पीड में।
देखो आपके सामने ही है, ये मैंने 2 मिनट का किया। एंड अब इसमें देखो आपका एग्ज़ाम में क्या रहेगा, एग्ज़ाम में आपका सेम ऐसे ही आपका रिजल्ट आपके सामने भी आ जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि आपको पता नहीं चलेगा आपका स्पीड कैसा है। जैसे ही मैं आपका 2 मिनट ख़त्म होगा, जैसे आपका 10 मिनट ख़त्म होगा, मेरा तो 2 मिनट का था, तो आप अपने स्क्रीन पे देखेंगे इसी तरीके से आपका टाइम यहाँ 10 होगा। ग्रॉस देखो मैंने मिस्टेक्स की आपके सामने, तो मेरा ग्रॉस 53 है बट नेट मेरा 51 नहीं है। कहने का मतलब अब मेरा नेट ही कैलकुलेट किया जाएगा, जो मेरी मिस्टेक्स हैं वो ग्रॉस स्पीड में से माइनस कर दी जाती हैं कैलकुलेशन के बाद। 3% मेरी मिस्टेक्स हैं, तो फिर अकॉर्डिंगली मेरा जो नेट बनता है वो बनता है 53 वर्ड पर मिनट। तो ये तो 2 मिनट का था। देखो मैं आपको ये ज़रूर सजेस्ट करूँगा कि आप काफ़ी स्टूडेंट्स, देखो कई स्टूडेंट्स के अच्छी स्पीड होती है बट ड्यूरिंग द एग्ज़ाम टाइम वो नर्वस हो जाते हैं। आपको ऐसा नहीं करना, वो स्ट्रॉन्ग रहना है, सोचना है कि घर पे आप टाइप कर रहे हो। और हाँ, स्टार्टिंग में मिस्टेक्स आप कर भी दो, स्टार्टिंग 1-2 मिनट में अगर आपसे मिस्टेक्स हो भी नहीं, क्योंकि ऑफ कोर्स आप फर्स्ट टाइम जाते हो तो थोड़े बहुत नर्वस ज़रूर होते हैं, बट आपको नर्वस नहीं होना उसमें, उस टाइम स्ट्रॉन्ग रहना है, कोशिश करनी है कि आगे बेटर करो। आगे आप बेटर करोगे तो उससे आप अपनी मिस्टेक्स को कवर कर सकते हो। ओके, दिस इज़ द पॉइंट यू हैव टू रिमेंबर। स्टार्टिंग में मिस्टेक्स हो भी गई तो डोंट नीड टू वरी, ये नहीं सोचना कि नहीं हो पाएगा, हो जाएगा आराम से, बट यू हैव टू बी स्ट्रॉन्ग एंड यू हैव टू बी अच्छा आपने करना है वहाँ परफॉर्म। सो बाकी उम्मीद करूँगा आपको मिस्टेक्स का पता चल गया, मैंने आपको बता दिया मिस्टेक्स कैसे आप ठीक कर सकते हो, कवर जैसे आप उसको विदाउट स्पेस दिए हुए आप इसे ठीक कर सकते हो। स्पेस दे दोगे तो फिर वो आपको बता देगा ये गलत है, बैक भी नहीं जा सकते। तो ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को एक बेसिक डेमो बताने के लिए, तो थैंक यू। एंड बाकी एक चीज़ कहूँगा कि अब कुछ स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर क्या हम अब टाइपिंग करें तो क्या कर पाएंगे। वही एक डायलॉग मुझे महेंद्र सिंह धोनी का याद आ रहा है। तो कोई पूछता है उनसे कि ड्यूरिंग द लास्ट डे ऑफ एग्ज़ाम, यानी कि कल एग्ज़ाम है, तो पूछते कि सर अब क्या करें या क्या ना करें। तो वो इनका ये कि अब देखो, अब आप कुछ करोगे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ना करोगे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। कहने का मतलब कि अगर आपने पूरे साल या पूरे 3-4 महीने से प्रैक्टिस की होगी, अगर एक दिन आप नहीं भी करोगे तब भी आपका कुछ बिगड़ने नहीं वाला। एंड अगर आपने पूरे 3-4 महीने, पिछले 3-4 महीने कभी प्रैक्टिस ही नहीं की, एक दिन करोगे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ओके, तो इसलिए ये प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। तो ये आपको एक प्रोसेस है 3 से 4 महीने का, वन इससे भी ज़्यादा। जो कंसिस्टेंटली प्रैक्टिस करता है तो वो इसको पास भी कर सकता है। तो दिस इज़ द थिंग, आपका इस एग्ज़ाम के लिए आपने प्रिपेयर किया या नहीं किया डजंट मैटर, देयर लाइफ में आपको चांसेस मिलते ही रहेंगे, डोंट नीड टू वरी। सो थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक। एंड अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें ज़रूर।